ये एरोटेक का 30 लीटर का ऑयल फ्री एयर कॉम्प्रेसर है, आगे 2 कनेक्शन किए हुए हैं। ठीक है, इंडियन कंप्रेसर कितने का है? ठीक है, ये क्लाइमैक्स का गन लगा हुआ है। ओके, लेकर तू चालू कर। तो वाला बता दो। पिन नहीं डाला हुआ है, ओनली टेस्टिंग हो रहा है। ठीक है, ओके। रिलायंस टूल्स अहमदाबाद गुजरात।